हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय वीडियो। मैं पॉज हाउस पेट शॉप से जीत दत्ता। फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक भाई आए हैं मेमको मोड़ से मेरा यूट्यूब में वीडियो देख के। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, आपको कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हुआ लोकेशन ढूंढने में? कोई दिक्कत नहीं है, आपका वीडियो से हम बहुत जल्दी। एंड फ्रेंड्स, अभी साथ ही इन्होंने मेरे से कुछ फिशेस लिया है, ठीक है। ये अभी प्लास्टिक के अंदर, उसलिए आपको दिख नहीं रहा। अगर आपको भी कुछ भी पेट्स रिगार्डिंग, फिश रिगार्डिंग या कुछ भी ऑल टाइप्स ऑफ पेट्स, कुछ भी इसके रिगार्डिंग कुछ भी क्वेरी हो तो मेरा नंबर आपको डिस्प्ले में दिख रहा है एंड आप कभी भी मुझे कॉल करके आ सकते हैं। थैंक यू। एंड आपको रेट कैसा लगा हमारे यहाँ? सारा आपको जेन्युइन रेट में मिले। ओके बाय बाय, थैंक यू।